एवरीवन, मैं हूं श्वेता और होम कुक सेंट्रल में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं निमकी। मगर शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे के रेड बटन को दबाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी ही इजी और टेस्टी रेसिपीज घर बैठे आराम से देखें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप इसे जरूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें अपने फीडबैक कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजना ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं। निमकी बनाने के लिए हमने लिया है 1 कप मैदा, 1 छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर, 1 छोटा चम्मच काला जीरा या कलौंजी, डो को खास्ता करने के लिए और फ्राई करने के लिए रिफाइंड ऑयल और नमक वाला पानी, जिसमें हमने 1 गिलास पानी में 1 चम्मच नमक और 1/4 चम्मच चीनी डाला है। सबसे पहले हम एक बर्तन में मैदे को लेंगे और उसमें बेकिंग पाउडर और कलौंजी मिलाएंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसमें 2 छोटे चम्मच रिफाइंड ऑयल के डालेंगे। अब हम तेल को मैदे में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और देखेंगे कि मैदा अपना शेप होल्ड कर रहा है कि नहीं। इसके लिए हम मैदे का लड्डू बनाकर देखेंगे। आप देखेंगे कि ये लड्डू नहीं बन रहा है तो इसमें और भी तेल डालेंगे, फिर से मिक्स करेंगे और चेक करेंगे कि ये शेप होल्ड कर रहा है कि नहीं। क्योंकि ये शेप होल्ड नहीं कर रहा है, इसमें और थोड़ा तेल डालेंगे और फिर से मिक्स करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि हमारा मैदा अच्छी तरह से खस्ता हो चुका है। अब हम इसमें धीरे धीरे वो नमक वाला पानी डालेंगे और एक टाइट डो बनाएंगे। डो को लगभग 10 से 15 मिनट ढककर रख देंगे। इसके बाद हम इसे एक बार और नीड करेंगे ताकि हमारा डो स्मूथ हो जाए और फिर इसकी छोटी छोटी बॉल्स बनाएंगे। अब हम चकले बेलन को थोड़ा तेल देकर ग्रीस कर लेंगे और फिर जो लोइयां बनाई थी उसे रोटी की तरह बेल लेंगे। अब इसे एक चाकू की मदद से निमकी के शेप में काट लेंगे। साथ ही हम एक कढ़ाई में फ्राई करने के लिए तेल गरम करेंगे और जब तेल अच्छी तरह से गरम हो जाए हम निमकी को उसमें फ्राई करेंगे। हमें निमकी को मीडियम या लो आंच में फ्राई करना है ताकि वो अंदर तक अच्छी तरह से पक जाए। इसे तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज होके गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। आप देख सकते हैं निमकी का कलर चेंज हो रहा है, मतलब कि हमारा निमकी बिल्कुल तैयार है। निमकी को छानकर आप एक पेपर टॉवल में निकाल लें ताकि उसका एक्सेस ऑयल एब्जॉर्ब हो जाए। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। आप इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और इस पे कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।